मेरा बच्चा ये तोता क्या कर रहा है? खाना खिला रहा है। और ये खाना खिला रहा है, ऐसे मुंह में डाल रहा है। छोटी सी चोट है। खिला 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 मैं बैठी हूँ। तो दिखाई मुझे भी खिला दे। तूने कह रहा है काम मर गया चा पागल हो गई तो थी। वो देखो भाई, वो छोटे वाले के भी दो ही हैं। तो मरेगी क्या? नहीं ऐसी करती है। आज बस खाना खिलाते हैं तो उसको देख लिया ना, परेशान हो रहे बेचारे। नहीं अब नहीं होना से साइड है, निकल निकल